an incident happened, and everyone had an experience with that incident. Sunil left because of his own self-respect. My focus was that I have to work, because I was in a certain way told that if you don't do this show, you'll not do anything else in life. You won't believe it, everybody's reasons of leaving the show were different. It's just that the timing happened in a way that it just happened together. Your biggest success becomes your biggest burden, because everyone just wants you to replicate the same thing again and again. Yeah. So even though comedy has given us, touchwood, the access to the biggest platforms, channel people take us seriously, they kind of know us now, so it's a little easier. But aap ek show bana rahe hain, aapko har character ko उतना ही स्पेस देना है, स्क्रीन स्पेस. फिर आप खुद सोचने लग जाते हो मैं करूँ क्या इसके साथ. अभी शाहरुख सर आएंगे, तुम डांस कर लेना, फिर अपने अंदर से एक फ्लावर निकाल देना. तो वो मुझे लगा कि अब वो ना लोग भी बोर हो गए. इफ़ यू सी अ मैन वर्सेज अ वुमन, इट्स ऑलवेज द वुमन हु मस्ट हैव डन समथिंग. तभी तो द मैन इज बिहेव इन अ सर्टन वे, बिकॉज मैन आर सपोज टू हैव मोर कंट्रोल ओवर द इमोशंस एंड वुमन आर नॉट. Hello everyone, welcome to E-Times. I'm Vijaya Tiwari and today I have with me the creative genius jinka latest show आखिरी सच धूम मचा रहा है ऑलरेडी और लोगों को बहुत पसंद आया है. जॉइनिंग मी इज प्रीति सिमोस. हाय प्रीति, वेलकम टू E-Times. थैंक यू सो मच, वेलकम टू माय हाउस. थैंक यू सो मच फॉर इनवाइटिंग अस. और ग्लैड कि आप आए हो. फर्स्ट ऑफ ऑल कांग्रेचुलेशंस, आखिरी सच लोगों को इतना पसंद आया है और यू नो काफी सक्सेसफुल रहा है, तो आपके लिए भी एक यू नो पैट ऑन द बैक. हां डेफिनेटली पैट ऑन द बैक फॉर मी एंड द टीम, बिकॉज़ आखिरी सच इन कंपैरिजन टू द अदर शोज जो ओटीटी पे लॉन्च हुए हैं, हम लोग एक्चुअली 2023 के टॉप 4 में आ चुके हैं, विच इज़ आफ्टर फर्जी एंड नाइट मैनेजर, विच आर लाइक दिस बिग बजट शोज. सो आई एम ग्लैड कि इट्स अ जेन्युइन एफर्ट एंड इट्स गॉट अप्रिशिएटेड. So I'm very happy. It's a very happy space to be in, and especially something different that we have done. Yeah. So, कोई nervousness थी when you decided कि you know हमें कितना serious genre का show बनाने वाले हैं जो कहीं ना कहीं रियल लाइफ इंसिडेंट से है, यू नो. सो व्हाट वाज द थॉट प्रोसेस कि हमें इसमें घुसना चाहिए? नहीं, सो दिस स्टोरी आई मीन द इंसिडेंट व्हेन इट हैड हैपेंड इन 2018, तब से तो मैं इस टाइप के कंटेंट में बहुत इंटरेस्टेड हूँ. इनफैक्ट कॉमेडी इज समथिंग आई डोंट रियली वॉच टू मच. When it's a thriller, it's a psychological thriller, I watch it way more. So I was in fact very excited to do something like this. I have said this also to my family and my friends, that sometimes your biggest success becomes your biggest burden, because everyone just wants you to replicate the same thing again and again. Yeah. So even though comedy has given us, touchwood, the access to the biggest platforms, channel people take us seriously, they kind of know us now, so it's a little easier. But it's not my first love. My first love has always been thriller space, and so I was not nervous. In fact, I was excited, because I knew this is a story that's going to hold everyone, and if we are getting a chance to make it, then it's the best. It's a blessing, actually. Yeah, but you know, when comedy is your benchmark and your forte, do people take you seriously when you pitch shows like this, jo itna real life rooted hain? So I'll tell you, we never pitched to me. तो हम भी क्या होता था, कोई भी प्लेटफॉर्म हमें कॉल करता था, स्पेशली आफ्टर द शो दैट वी डिड विच वॉज वेरी सक्सेसफुल. उसके बाद सब हमें कॉमेडी के लिए फ़ोन करते थे, और हमारी टीम भी जो थी, बिकॉज एज यू नो वी वर अ टीम दैट वॉज डूइंग दैट शो, फिर वो टीम ही यहाँ आ गई. तो एक्टर्स की टीम, राइटर्स की टीम जो हमारी सारी थी, वो बहुत कॉमेडी, उनकी स्ट्रेंथ कॉमेडी थी. तो इवन एज अ प्रोडक्शन हाउस एट दैट टाइम यू जस्ट थिंकिंग कि क्या टर्न अराउंड टाइम किस प्रोजेक्ट का ज़्यादा होगा, हमारे रिसोर्सेज किस में इतने अच्छे हैं जिसमें हम लोग फटाफट कर सकें. सो कॉमेडी वॉज जस्ट द नेचुरल थिंग टू डू, एंड प्लेटफॉर्म्स के लिए भी और कहीं ना कहीं हमारे लिए भी, बिकॉज हमारी टीम वैसी थी. तो इट्स नॉट लाइक वी हैड टू हैव अ वी डिडंट हैव अ टफ टाइम द मोमेंट वी दिस वॉज द फर्स्ट सीरियस आइडिया वी पिच्ड विजया. इट्स वेरी डिफिकल्ट फॉर पीपल टू बिलीव, बट लिटरली दिस वॉज द फर्स्ट आइडिया, बिकॉज विद स्टार स्टार नेटवर्क वी ऑलरेडी डन टू कॉमेडी शोज. सो वी हैड डिसाइडेड कि उनके साथ, एंड वी हैड अ वेरी गुड वर्किंग रिलेशनशिप विद देम, तो वी हैड डिसाइडेड वी विल डू समथिंग डिफरेंट विद देम, बिकॉज दे काइंड ऑफ गौरव सर, स्पेशली गौरव बैनर्जी सर, ही काइंड ऑफ अंडरस्टैंड्स मी ऑल्सो एज अ पर्सन. सो ही इंस्टेंटली गेव अस द अप्रूवल इन वन लाइन ऑफ द शो, दिस इज वॉट द केस इज एंड दिस इज वॉट वी वॉन्ट टू डू. सो
हमारी तरफ से ही था थोड़ा सा कॉमेडी की तरफ. बट तमन्ना का बोर्ड पर आना, बिकॉज यू नो शी इज ऑल्सो वन ऑफ द साउथ में तो वो बहुत बड़ा नाम है, उनके नाम उनके मंदिर वही है, यू नो हर कमिंग ऑन बोर्ड, ये सब कैसे हुआ? एंड वॉज शी कीन जब उन्होंने सब्जेक्ट सुना कि उनको ये नहीं लगा कि यू नो ये शायद फर्स्ट टाइमर्स हैं जो ऐसा शो बना रहे हैं, शुड आई गो अहेड? उनको कन्विंस करना कितना मुश्किल या आसान रहा? हाउ वाज दैट जर्नी? सो तमन्ना भाटिया, सो व्हेन वी डिड द स्क्रिप्टिंग वी हैड अ कास्टिंग डायरेक्टर ऑन बोर्ड हु वाज मुकेश छाबरा, एंड ऑब्वियसली उनके सजेशंस थे. एंड तमन्ना बिकॉज शी एट दैट टाइम वो लव स्टोरीज का हमें पता नहीं था ना ही जी करता है, सो वी हैड डिसाइडेड दैट वी विल यू नो अप्रोच हर बिकॉज इट वॉज एन यंग गर्ल्स स्टोरी. एंड हमारे दिमाग में हमेशा से ये था कि वी विल नॉट वॉन्ट टू मेक अ मैनली लुकिंग फीमेल कॉप, बिकॉज यूजली एक प्रोटोटाइप होता है कि जो फीमेल कॉप होती है वो थोड़ा लड़कों की तरह बिल्ट होती है, वैसे चलती है, वैसे गाली देती है. हमारा आइडिया ये था कि दिल्ली की लड़की है और थोड़ी सी सॉफ्ट है, इसलिए शायद वो बहुत आराम आराम से ये पूरा केस सॉल्व करती, बिकॉज केस भी सेंसिटिव था. सो दैट्स हाउ शी केम इन. एंड आई रिमेंबर शी केम फॉर अ नरेशन, आर डायरेक्टर नरेटेड द स्टोरी टू हर एंड शी सेड यस टू अस इमीडिएटली आफ्टर दैट. शी इज मैनेज्ड बाय करण सर, करण जौहर्स कंपनी DCA. सो दे काइंड ऑफ सेड यस इंस्टेंटली फॉर अस. इन फैक्ट मोस्ट ऑफ द गर्ल्स दैट वी हैड अप्रोच्ड एट दैट टाइम, एंड यू नो आई हैव स्पोकन टू यू ऑल्सो, मोस्ट ऑफ द गर्ल्स हैड सेड यस टू अस. सो इट वॉज अबाउट अस टू मेक द चॉइस rather than the other way. Yeah, so why Tamanna? Because I see problem mein phasungi. I tell you why. See, so we had approached actually Sonam Kapoor to do the show first, and she was in London at that time. She had not told us she's pregnant, so she very sweetly took the narration. She said yes, and then she said, you know, we need to make some changes in the script, so, and I'm in London right now, so सम मंथ्स वील हैव टू फिगर आउट. तो मेरे को थोड़ा सा था कि शायद पता नहीं उसके डेट इश्यूज हो रहे होंगे, तो इतने में हमारे को तमन्ना का भी सजेशन आया, एंड देन वी जस्ट फाउंड हर लाइक द परफेक्ट आन्या द कैरेक्टर. एंड देन सोनम ऑल्स टीम ऑल्सो गॉट बैक टू अस एंड सेड यू शी गोना हैव अ बेबी, आर वी लुकिंग एट अ प्रेग्नेंट फीमेल कॉप. तो वी हैड डिसाइडेड नहीं, वैसा नहीं करेंगे. सो तमन्ना हैपेंड, यू नो. बट स्विचिंग गियर्स फ्रॉम कॉमेडी शो जो आपका फोर्टे है जी, और फिर एक ऐसे सीरियस यू नो फिक्शन शो में घुसना जो रियल लाइफ इंसिडेंट पे है, उसके पहले इंडस्ट्री के आसपास के फ्रेंड्स, आई एम श्योर दे मस्ट बी नोइंग कि आप क्या करने जा रहे हो, किसी ने रोका या किसी ने बोला कि यू नो, या मतलब क्या क्या जर्नी रही तब कि जब लोगों ने सुना होगा कि आप कुछ ऐसा अटेम्प्ट करने वाले हो, वर द पीपल हु आर सेइंग कि नहीं यार क्या करने जा रहे हो, कॉमेडी है फोर्टे उसमें ही रहो, व्हाई डू यू वांट टू ट्राई समथिंग एल्स, बिकॉज़ रोकने वाले हमेशा ऐसे टाइम पे ज्यादा होते हैं. नो एक्चुअली यू नो व्हाट, सी द सक्सेस दैट वी हैड सीन इन आवर कॉमेडी शो, वी कुड इवन दो एवरी प्लेटफॉर्म वांटेड अस टू रिपीट दैट सक्सेस राइट, इट डजंट हैपन बिकॉज एक टीम थी जो वो शो बना रही थी और एक मैजिक था उस शो में जो था उस टाइम पे राइट. आई एम श्योर दे हैड देयर रोड ब्लॉक्स दैट दे हैड टू गो थ्रू बिकॉज अ लार्ज चंक मेजोरिटी ऑफ द टीम लेफ्ट एंड वी हैड आर इश्यूज टू हैंडल. सो कॉमेडी पर से व्हाट वाज हैपनिंग वाज कि बिकॉज लाइक आई सेड हमारी टीम बहुत सिमिलर थी, तो हम लोग बहुत ही उसी ब्रांड का कुछ अलग अलग वर्जन्स निकाल रहे थे जो कहीं ना कहीं ऑडियंस वैसे भी बोर हो गई थी देखकर, क्योंकि काफ़ी साल हो चुके थे. सो आई थिंक दैट आफ्टर अ पॉइंट व्हेन वी वेंट टू पंजाब एंड वी डिड अ कपल ऑफ शोज देयर बिकॉज द लॉकडाउन टाइम बॉम्बे में काम बिल्कुल बंद हो गया था, मुंबई में काम बिल्कुल बंद हो गया था, तो पंजाब में हमारा शो एकदम से सक्सेसफुल हुआ और वो कॉमेडी शो नहीं था. तो वहाँ से थोड़ा सा कॉन्फिडेंस आया सबको कि यार वी कैन डू डिफरेंटली. एंड लिटरली सुनील हैड मूव्ड ऑन to do Tandav and other serious kind of roles. Yeah, Sunflower. Ali Bhai was doing, I think, a daily soap, Akbar Birbal or something. Suganda went back to doing music. So, jo hamare major log the na, wo bhi sab diverse ho gaye the. To fir hamare liye tha ki chalo koi baat, nobody said ki nahi nahi mat karo, aap log fail ho jaoge. Koi kisi ko ye bhi nahi pata tha ki itna अच्छा करेगा, मतलब सबको लगा था कि चलो अच्छा अटेम्प्ट कर रहे हैं, इट विल लेट्स सी व्हाट हैपेंस विद इट. केस तो हमें पता था स्ट्रॉन्ग है, प्लेटफॉर्म भी हमें पता था बहुत स्ट्रॉन्ग है, तो ये तो हमारा शॉर्ट था, बट किसी ने डिस्करेज नहीं किया.
और हम बहुत टाइट लिप्ड भी थे इसके बारे में, बिकॉज एवरीवन वाज वंडरिंग प्रीति नीति अभी क्या कर रहे हैं, घर पे बैठे हैं, क्या कर रहे हैं. बट हमारा था कि ठीक है, जब आएगा तो बताएंगे. यू नो, जैसे अभी आपने बोला कि यू गाइज मूव टू पंजाब, राइट? यू नो, आपके लिए था कि यू नो यू आर अटेम्प्टिंग समथिंग न्यू, बट कुछ लोगों ने शायद ये भी सोचा होगा वो मुंबई में शायद अब काम नहीं मिल रहा है, सो यू नो प्रोबेबली दे आर शिफ्टिंग टू पंजाब और वहाँ पे कुछ करने की कोशिश कर रहे हैं. लोग कभी ऐसी बातें हमारे तक नहीं पहुंची, मगर आई एम श्योर लोग बोलते हैं यार, मतलब जहाँ चार लोग बैठते हैं वो कहाँ किसी के बारे में चार अच्छी बातें करते हैं. जहाँ चार लोग बैठते हैं उसमें से तीन तो बुरा ही बोलते हैं, एंड दैट इज नेचर, ह्यूमन नेचर. तो आई एम श्योर कि बहुत सारे लोगों का मन होगा देखने का, हम फेल हो रहे हैं कि हम कहाँ चले गए, कहीं तो खुश भी होंगे कुछ लोग, और कुछ लोग ये भी जिनको जो ट्रैक रखते हैं उनको ये भी पता था कि वो लोग वहाँ पे बहुत सक्सेसफुली कर रहे हैं, तो वो भी चीज़ चुभती होगी. सो आई एम श्योर कि हर कोई खुश नहीं होगा आपके खुशी में, एंड दैट्स ओके. बट हमारे तक नहीं पहुंची ये बात, करते होंगे तो करने दो. या एंड ऑल्सो एज यू सेड कि ऑडियंस हैज मूव फ्रॉम वॉचिंग यू नो मेन क्रॉस ड्रेसिंग और व्हाई सडनली यू फील कि लोगों का इंटरेस्ट इतना कम होते जा रहा है कॉमेडी एज अ जॉनर से. ओके सो विजय, जब मैं अपने शोज बनाती हूँ, मेरे बारे में जितना भी लोग जानते हैं, मैं कभी भी कंट्रोल रूम में नहीं बैठती हूँ, मैं हमेशा ऑडियंस के फ्रंट रो में बैठती हूँ. बिकॉज एंड यू हैव सीन इट, राइट? कोई भी मेरा शो हो, आई विल ऑलवेज सिट इन द फ्रंट रो, बिकॉज अगर मुझे हंसी आ रही है तो ये श्योर है कि बाकी लोगों को भी हंसी आ रही है. अगर कुछ ड्रैग हो रहा है तो ऑब्वियसली वो ड्रैग हो रहा है. जब हम TKSS पे भी थे तब भी एक पॉइंट आ गया था वेयर द शो वाज डूइंग रियली वेल बिकॉज इट बिकेम सच अ ह्यूज ब्रांड, बट ना सब के अंदर वो फटीग आना शुरू हो गया यार, वही आपने गेरुआ कर लिया. ठीक है, अब आपने उसके बाद उस गेरुआ के बाद आपने शायद, हमने ऐश्वर्या राय के साथ एक मोमेंट कर लिया था, या अली भाई ने भी दादी कर लिया, दादी ने शराब भी पी ली, दादी ने किस भी कर लिया, दादी का बेचारी का कितने वर्जन्स आ गए. अब क्या करोगे उसके बाद? आप खुद इरिटेट होने लग जाते हो एज अ क्रिएटर कि जब आपके पास ये कैरेक्टर, बिकॉज अगर आप एक शो बना रहे हैं आपको हर कैरेक्टर को उतना ही स्पेस देना है, स्क्रीन स्पेस, फिर आप खुद सोचने लग जाते हो मैं करूँ क्या इसके साथ. अभी शाहरुख सर आएंगे, तुम डांस कर लेना, फिर अपने अंदर से एक फ्लावर निकाल देना. तो वो मुझे लगा कि अब वो ना लोग भी बोर हो गए, लोग फिर शो सिर्फ सेलिब्रिटीज़ के लिए देखने लग गए और कंटेंट के लिए नहीं, एंड दैट इज़ अ वेरी बिग सैड पार्ट फॉर द क्रिएटर्स स्पेशली. तो इससे मुझे लगा कि अब एंड इंटरनेशनली अगर आप देखो तो क्रॉस ड्रेसिंग इज नॉट द वे टू मेक कॉमेडी. दे वर्क वेरी हार्ड ऑन देयर स्क्रिप्ट. हियर नाउ वी डोंट वर्क ऑन आर कॉन्टेंट, वी वर्क ऑन आर सक्सेस. वी नो दैट दिस इज बीन सक्सेसफुल, लेट्स रेप्लीकेट इट. सो यू आर रेप्लीकेटिंग इट इन योर ओन शो, यू आर रेप्लीकेटिंग इट इन द म्यूजिक शोज, इन द डांस शोज, एवरी वन वॉज डूइंग दोज मोमेंट्स. तो एक पॉइंट के बाद आपको खुद लगता है यार ये नहीं होगा, और फिर रेटिंग्स आर अ वेरी बिग इंडिकेटर ऑफ पीपल कमिंग एंड और थिंग्स आर गोइंग वायरल. सो आई नो गेरुआ वेंट वायरल, आई रिमेंबर पीपल स्टॉपिंग सुनील एवरीवेयर एंड सेइंग अरे आपने गेरुआ किया था, आई गॉट टीयर्स इन माय आइज. वो अगर उसके बाद आप उसको अप नहीं कर सकते उस गेम को, तो फिर उस गेम को खत्म कर दो. सो आई थिंक वो काइंड ऑफ अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए. दैट्स व्हाई आई फील कि नहीं होगा अब. सो आप जब अप कॉमेडी शोज देखते हो, व्हाट आर द थिंग्स दैट यू फाइंड, यू नो डू यू इवन फाइंड फनी? ठीक है, मैंने जब से छोड़ा मैंने नहीं देखा, कभी नहीं देखा, नहीं. Not even a single. No, yeah. I was too close to that show for me to watch it in a different shape and form. So I don't want to trouble myself by seeing something and then my brain starts working. इसको ऐसा करना चाहिए था, इसको ऐसा करना चाहिए था. So I've never watched a single episode. I've never seen a single clip. अगर गलती से मेरे search में भी आ जाता है तो I skip it because there are certain things that I would do to protect my own mental health and watch Sanity. Something. Yeah, clearly. But were you hurt when you had to part ways with the show because the core team left, not just you but Sunil Grover who was such an integral part of the show, you know Ali Bhai, and you guys left Sugandha. So were you hurt? See, good we are talking because I just want to set the record straight. It was not like a team decided to leave. An incident happened and everyone had an experience with that incident. Sunil left because of his own self-respect, and if I'm a friend to someone and I realize that that is his decision because of his, because nothing in life is greater than your self-respect. Yeah, sure. No performance, no money, no platform, no show, no success, no fans, nothing. If
if you are hurt in a place where your self-respect has been attacked, yeah, and then you decide ki this is something I don't want to do, then even as a friend you can't even ask that person to do it, right? So you won't believe it, everybody's reasons of leaving the show were different. It's just that the timing happened in a way that it just happened together. But I'm sure everyone was somewhere on that path that that's it. It just happened so ki wo achanak se ek incident ko humne bahut bada bana diya aur humne kaha ki sabne iski ek team chali gayi, sab chhod ke chale gaye, wo actually nahi hua tha. In fact, sabne apne apne resignations bolungi ya apna apna शो छोड़ना ना, सबने अलग अलग एक दूसरे से देना शुरू कर दिया था, एक दूसरे से बात नहीं की थी हमने. okay. तो हम सबके अपने अपने रीजंस थे, किसी के पर्सनल थे, किसी के प्रोफेशनल थे, किसी के सेल्फ रिस्पेक्टिंग थे, जो भी था सबका अपना अपना रीजन था. और सब वो टाइमिंग ऐसी हो गई कि सबने एक साथ छोड़ दिया. तो किसी का प्लान नहीं था वो. मुझे आज तक कभी कभी मैं उसके बारे में सोचती हूँ तो मुझे समझ भी नहीं आती है हुआ कैसे, कि मैंने तो जो भी मेरा रीज़न था वो मैंने पहले से ही सोच के रखा था कि ये पॉइंट के बाद अब इससे आगे नहीं हो पाएगा. आई थिंक उनका प्लान था नहीं था, बट आई थिंक वो इंसिडेंट ऐसा हुआ कि देर वॉज नो चॉइस बट टू से ओके थैंक यू सो मच. सो आई गेस आई नेवर फेल्ट बैड अबाउट इट बिकॉज सी यू कांट होल्ड ऑन टू समथिंग सो टाइट. दिस इज व्हाट आई हैव लर्नड एंड थिंक दैट इट विल सर्वाइव, इट विल सफोकेट. सो इफ आई हैव टू लेट गो आई विल लेट गो एंड देन आई विल फाइंड समथिंग एल्स टू फिल माई हैंड्स विद एंड विच इज़ व्हाट आई डिड. बट यू नो यू एज अ फ्रेंड सपोर्टिंग समवन, जो यू नो शोबिज में बहुत कम होता है कि आप किसी के लिए इतना आगे आकर सपोर्ट करें और उनके साथ खड़े रहें. यू नो आई एम टॉकिंग अबाउट सुनील ग्रोवर. नो, आई डिडंट सपोर्ट हिम, ही डिड हिज ओन थिंग. आई हैड माई ओन वेरी वैलिड रीजंस टू लीव द शो. सो आई डिडंट लीव बिकॉज ऑफ हिम. सी प्रोबेबली इट जस्ट लाइक आई सेड, इट जस्ट हैपेंड. टाइमिंग. आई नेवर, इन फैक्ट मी एंड सुनील आफ्टर दिस इंसिडेंट वी स्पोक आफ्टर नियरली अ वीक. Because I, Neeti and me had gone to Goa for to my Masi's house for a holiday. जो मी नीति एंड गौहर हम लोग चले गए थे यहाँ से बॉम्बे से, बिकॉज बहुत टॉक्सिसिटी हो गई थी उस टाइम पर. तो हम चले गए थे और हम लोग अपना फ़ोन्स ऑफ करके वहाँ पर आराम से चिल कर रहे थे. तो हमने किसी से बात नहीं की, ना चैनल से, किसी को हमारा डिसीजन भी नहीं पता था, ना चैनल से, ना किसी एक्टर से, ना अली भाई से. एंड वी वर लाइक फैमिली बिकॉज वी यूज़ टू वर्क टुगेदर, वी यूज़ टू ट्रैवल टुगेदर. सो इट वॉज वेरी ऑड, बट आई डिडंट इवन नो दैट ये सब इतना ज़्यादा अब हो गया है. सो इट्स नॉट दैट आई टुक अ स्टैंड फॉर सुनील और सुनील टुक अ स्टैंड फॉर मी और अली भाई टुक अ स्टैंड फॉर मी. टिल सम लेवल आई नो अली भाई इज़ वेरी प्रोटेक्टिव टुवर्ड्स अस, बट सबके रीजन्स अपने थे विजय छोड़ने के. किसी ने किसी के लिए नहीं किया ये. बट उस टाइम पे यू नो अ लॉट ऑफ थिंग्स वर रिटन अबाउट यू, योर पर्सनल लाइफ. या लॉन्ग अगो. या हाउ डिफिकल्ट वाज इट, यू नो हाउ वाज दैट फेज? इट वाज न्यू फॉर अस बिकॉज़ तब तक सिर्फ काम के बारे में बात हो रही थी. तब तो हमारी दोस्ती हुई. या तब तक सिर्फ काम के बारे में लिखा जाता था कि प्रीति और यू नो नीति इस शो का हिस्सा right. है और शो कितना अच्छा चल रहा है और शो कितना पॉपुलर है. लेकिन उस एक इंसिडेंट के बाद whatever we read was only about your personal life, you know, how you're affected with the incident or kaise parting ways with the show has been difficult for you. I'm sure wo bahut naya hoga aapke liye kyunki kabhi aapne apne bare mein ye sab cheeze padhi nahi. ha usse pehle na mujhe pata nahi tha ki women become very easy scapegoats to situations. are ye to dejected girlfriend है, अरे इसको तो ये कर दिया होगा, उसने इसलिए रिवेंज मोड पे आ गई होगी. ज़रूरी नहीं है. अ वुमन्स माइंड डजंट वर्क लाइक दैट. इन फैक्ट अ वुमन इज़ वे मोर मेच्योर देन वॉट पीपल थिंक दे आर. वी आर जस्ट ईजी टारगेट्स फॉर सर्टन हेडलाइंस, विच आई फील इज सो सैड कि वो परसेप्शन चेंज होना चाहिए. एंड इट्स नॉट ओनली इंडिया, इट्स इंटरनेशनली ऑल्सो. इफ यू सी अ मैन वर्सेज अ वुमन, इट्स ऑलवेज द वुमन हुज मस्ट हैव डन समथिंग. तभी तो द मैन इज बिहेव्ड इन अ सर्टेन वे बिकॉज मैन आर सपोज टू हैव मोर कंट्रोल ओवर द इमोशंस एंड वुमेन आर नॉट. बट दैट्स नॉट द केस. इट वॉज वेरी न्यू एंड आई हैड एम्पल अपॉर्चुनिटी टू प्ले दैट डर्टी गेम इन द मीडिया एंड यू नो इट. बट आई हैड डेलिबरेटली, माई फोकस वॉज दैट आई हैव टू वर्क बिकॉज आई वॉज इन अ सर्टेन वे टोल्ड दैट इफ यू डोंट डू दिस शो यू विल नॉट डू एनीथिंग एल्स इन लाइफ. सो आई हैड टेकन दोज वर्ड्स वेरी सीरियसली एंड आई पिक्ड माई सेल्फ अप फ्रॉम देयर. आई सेड, and you know it, I have said it to you also, I never gave a clarification. I decided I will not. The truth will come out, and if it does, great. Even if it doesn't change my life. People know my work, and that's exactly what happened. So मुझे लगता है कि वो जो time था वो इसलिए tough नहीं था कि लोग मेरे बारे में बोल रहे थे या उसके बारे में बोल रहे थे.
या हमारे रिलेशनशिप के बारे में या मेरे काम के बारे में बोल रहे थे, वो टाइम इसलिए टफ था क्योंकि मैं कन्फ्यूज थी कि मुझे कितना बोलना चाहिए आगे बाहर आके, तो वो डिसीजन मेकिंग टफ था. वो फेस टफ नहीं था, बिकॉज अगर आपका सपोर्ट ग्रुप अच्छा है ना और आपके पास काम है सबसे ज़रूरी, तो मेरे पास ड्रामा कंपनी था उस टाइम पे, तो मेरे को फील ही नहीं हुआ क्योंकि आप सेट पे जा रहे हो, आप अपना काम कर रहे हो, तो आपको ये सब रियलाइजेशन नहीं करना क्योंकि यू आर रिस्पॉन्सिबल फॉर अ शो दैट यू आर मेकिंग. सो आई डेंट फील टफ इन दैट वे, बट आई फेल्ट फोकस्ड एंड वेरी मोटिवेटेड थैंक्स टू दोज मैजिकल वर्ड्स दैट वर सेड टू मी. और कहीं ना कहीं कभी पर्सनली भी मैंने अपने आप को कभी ये नहीं बोला कि शिट क्या मैं सिर्फ यही शो कर सकती हूँ, नेवर. दैट्स द ओनली रीजन व्हाई नीति एंड मी हैव बीन एबल टू स्टार्ट अवर ओन प्रोडक्शन हाउस एंड डू टुडे आखिरी सच. आई थिंक पीपल्स वे ऑफ लुकिंग एट कॉन्टेंट हैज चेंज्ड. तो अभी जिसको हम गोल्डन एरा समझते थे 7 साल पहले, उससे हमसे पहले CID गोल्डन था, उससे पहले क्राइम पेट्रोल गोल्डन था, उससे पहले क्योंकि सास भी कभी बहुत ही गोल्डन था. आज आप बोलोगे तो वो सब नहीं है, एग्जिस्ट करते. तो हर चीज़ का एक शेल्फ लाइफ होता है. फिर आप वही 4 सवाल पूछो, अच्छा ये रोल आपने क्यों किया, आपको कैसा लगा, आपने क्या प्रिपरेशन की, तो वो बोर हो जाता है. तो वो सेम चीज़ मुझसे हो रही थी कॉमेडी में, मैं बोर हो गई थी. मुझे कभी डाउट नहीं हुआ, मुझे डाउट फॉर्मेट पर था, अपने आप पर नहीं. जो बिहाइंड द कैमरा के जो लोग होते हैं, जैसे जो जो फाइनेंस वाले होते हैं या कोई कुछ प्रोडक्शन के वाले होते हैं ना, उनका तरीका होता है कभी कभी एक तरीके से बात करने का, क्योंकि उनको लगता है लड़कियां हैं. जैसे हमारे आखिरी सच पे भी हमारे जो एक बंदा था, उसका था कि आपको आपको आपने ये एडिट कैसे बताया, यू आर अ गर्ल. आई जस्ट लुक्ड एट हिज फेस लाइक एक्सक्यूज मी, आई डन मोर वर्क देन योर फादर विल डू, सो डोंट टेल मी इफ आई एम अ गर्ल एंड आई नो दिस माई जॉब और नॉट. हिज प्रॉब्लम वॉज दैट वेन आई सॉ द एडिट, हाउ डिड आई गिव चेंजेस विदाउट पॉजिंग. आई हैव डन लाइक 12-13 ईयर्स ऑफ वर्क, आई डोंट नीड टू पॉज द स्टोरी टू टेल यू इफ दिस इज वर्किंग और नॉट. So he's like, how did you know? Who gave you these changes? You're a girl, he said to me. So I said, okay, now I'll show you what a girl is. And I did.